inaugural session of this international conference. Considering the galaxy of dazzling luminaries we are privileged to have in our midst today, I take this opportunity to welcome you all to this international conference on youth, gender and HIV, organized by Amity Institute of Behavioral and Allied Sciences, Amity University Lucknow campus, in collaboration with Uttar Pradesh State AIDS Control Society. On behalf of Founder President Dr. Ashok K. Chauhan, Chancellor and Chairperson Mr. Seem Chauhan, VC Dr. Bhagavatar Shukla, and I welcome Shri Kedi Agarwal, Dr. Vinayashil Gautam, Mr. Ashish Goyal, Janak Pandey, Dr. Janak Pandey, Mr. Narendra Kumar, Dr. Sangeeta, HODs of various prestigious universities, and all the delegates who are representing 20 states and 5 countries to this international conference on youth, gender and HIV. The objective is to make the conference meaningful for every participant, as well as develop recommendations for future strategies and policy dialogue with states. And I'm happy that a lot of the state representatives are here with us. इस कॉन्फ्रेंस को हम इस विश्वास के साथ कर रहे हैं और आगे ले जा रहे हैं कि मंजिल मिल ही जाएगी, भटकते ही सही, गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। थैंक यू। मोस्ट ऑनरेबल विक्टोरिया अग्रवाल जी, आशीष गोयल जी, मिस्टर विनेश गौतम जी, उनकी माय टीचर, 9 years ago, but still, he was my teacher. And remains the teacher. So, Mr. Pandeji, Narendra Kumar, and of course, Galaxy of Luminaries from Kenya that we have today, this month. This is a very special day, apart from being the International Youth Day. I think it's a very, very important day as far as our IHA, that is, MPH of यूथ है, यूथ एक बड़ा सर्वव्यापी टाइप का जो है शब्द है, इसमें सभी लोग शामिल हो जाते हैं। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने की तो यूथ को लेकर ही काफ़ी उसमें बहस छिड़ गई कि कुछ पत्रकार लोग पूछ लगे इस बार यूथ का क्या मतलब है, यूथ अमीर है या गरीब है या केवल स्टूडेंट है, क्या है। तो यूथ हर क्लास से हो सकता है, लोअर क्लास से भी हो सकता है, हाई इकोनॉमिक स्टेटस का भी हो सकता है, वो स्टूडेंट भी हो सकता है, लेबर भी हो सकता है, एक एम्प्लॉयड प्रोफेशनल भी हो सकता है, फोर्सेज में भी हो सकता है, आर्मी में, हमारे पैरामिलिट्री फोर्स में, पुलिस में। तो ये जो यूथ है इसको हमें मल्टी डायमेंशनल फैशन हर विभिन्न तरीकों से 360 डिग्री अप्रोच को लेकर हमें इस प्रॉब्लम को टैकल करना है कि HIV प्रिवेंशन के लिए हम यूथ में कैसे अवेयरनेस जनरेट कर सकें। फॉर्चुनेटली जो नॉर्दर्न स्टेट्स हैं, स्पेशली UP, ये एक HIV की दृष्टि से लो प्रेवलेंस स्टेट्स हैं। आई वुड सर्टेनली एग्री दैट्स द बिगिनिंग पॉइंट यू विल स्टार्ट एजुकेटिंग पीपल एंड इट स्टार्ट चेंजिंग एटीट्यूड। But along with that, we must realize that attitudes are sustained by certain norms, and those norms are in the society, those norms are in the group, and unless those group norms are changed, behavior will not change, attitudes will stand as it is in the individual mind. Now, what do I mean by law? By law, I do not mean the mean of the norm of the entire society. Different social groups, different youth groups, different peer groups, they have their own law in all aspects, whether they are economically deprived, daily wage earners, or they are college or school going youth, or some other factors.
डॉक्टर मंजू अग्रवाल ने मुझे याद किया, वो मेरी पुरानी मेहरबान है, शायद उनकी आदत है या पिंचन को भी महत्व देने की, इसलिए मेरी गिनती उनमें हो जाती है, और शायद इसका क्रेडिट कहीं नमिता पांडे पर है, क्योंकि उन्होंने मेरा परिचय करवाया था डॉक्टर मंजू अग्रवाल से, तब जबकि मैं नाचिस था और डॉक्टर मंजू अग्रवाल और डॉक्टर पांडे दिल्ली आए थे मेरे परिवार के अतिथि के रूप में। आप सोच सकते हैं कि संतरंग प्रसंग की आवश्यकता क्या है। सच पूछिए तो दार्शनिक भूमिका में आ जाने के बाद किसी भी चीज की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन प्रश्न आवश्यकता का नहीं है, प्रश्न परिपेक्ष का। एचआईवी में नया क्या है? मैं डॉक्टर मंजू अग्रवाल को दूर से ही जानता हूं, लेकिन मैं उनके भय से कुछ भयभीत ही नहीं, कुछ संशयित भी रहता हूं, क्योंकि उनका इंस्ट्रक्शन छोटे छोटे इंस्टॉलमेंट्स में समय समय पर आता रहता है, और उनका अंतिम इंस्ट्रक्शन ये था कि स्पॉन्सर्स ने कहा है कि एचआईवी पर महत्व आवश्यक है, क्योंकि उन्होंने स्पॉन्सर किया था मेरी श्रीमती जी ने मुझे कुछ चिंतित देखा तो बोले अब क्या तुमने कर दिया। मैंने जब उनको अपना संकट बताया तो उन्होंने कहा कि बड़ी सीधी सी बात है, कह दो कि तुम्हारे सीईओ ने तुमको बुलाया है, तुम नहीं आ सकते हो हमारा ऊपर। मैंने कहा कि दीदी जी मैं यही तो मैं नहीं कर पाया, यदि वादा खिलाफी करता तो बहुत कुछ कर सकता। दो बातें उभरती हैं, आखिर एचआईवी में ऐसा नया क्या है जिस पर संगोष्ठी की जरूरत पड़ गई। एचआईवी इज नॉट दी ओनली एपिडेमिक गोइंग अराउंड, कल ही लोगों ने डिस्कवर किया है कि इबोला आ गया है। अब इबोला किस छपोला में आया है यह भी नहीं पता है, उस पर तो कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही। उतना ही काफी नहीं, रह रहकर के छींकने का वायरस होता है तो सभी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अलर्ट हो जाता है, उस पर तो कभी मैंने कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस नहीं देखी। जरूरत यह है कि यदि हम यूथ जेंडर और एचआईवी की बात करते हैं तो कहीं अपने मुंह से वो कोटा उठा करके वी विल हैव टू फेस द फैक्ट्स एज दे आर एंड रिकॉग्नाइज द सॉर्ट ऑफ पीपल। बिना उसके नारेबाजी से कुछ काम नहीं होने वाले। हम लोगों के प्रॉब्लम्स विदेशी हैं, हम लोगों के सॉल्यूशंस विदेशी हैं, उसकी जड़ें ये यहां पर करनी है, कुछ वो करना होगा जो आशीष जी करने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं एक नैतिक जिम्मेदारी के साथ ये बात कहता हूं, क्योंकि मैंने एचआईवी डिपार्टमेंट का 3 साल तक कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के पैनल के मेंबर होने के नाते ऑफिशियल रिव्यू किया है, और सबसे बड़ी शिनाख्त यह है, माफ कीजिएगा अग्रवाल साहब, of the 10 senior officials which may be there in the HIV department, at least 7 of them never wanted to be there. क्योंकि HIV department में जाना कोई करियर की बरकत मानी नहीं जाती है। माने तो जाता है department of economic affairs में additional secretary होना, मैं गलत कह रहा हूं। Departments of, I was a member of the PMO's panel on performance appraisal and career planning of civil servants, और हम लोगों ने स्क्रीनिंग की जिसमें कहा कि इकोनॉमिक स्ट्रीट डिपार्टमेंट से होंगे, सोशल डिपार्टमेंट से होंगे, इत्यादि इत्यादि इत्यादि, एडजॉइंट सेक्रेटरी था अबाउट आवर हॉस्पिटल, और देखा कि 9 out of 10 पीपल वर वांटिंग ओनली इकोनॉमिक डिपार्टमेंट, क्योंकि इकोनॉमिक डिपार्टमेंट में यदि आप हैं तो आपकी इज्जत बढ़ती है। पोर्ट्रेट मैंने रिपोर्ट ली, और रिपोर्ट लेने के बाद उस पर देखा तो एचआईवी पॉजिटिव लिखा हुआ था, और उस समय मुझे खुद ये समझ में नहीं आ रहा था कि मैं यहां से कहां जाऊं, रेलवे ट्रैक पे जाऊं कि किसी रोडवेज के आगे जाऊं या वापस घर जाऊं, मुझे रास्ते नहीं मिल रहे थे। मैं तकरीबन 40-45 मिनट उसी पैथोलॉजी के सामने रोड पे मैं खड़ा रहा, तो मुझे समझ में नहीं आता था कि मैं कहां जाऊं, क्या करूं। कभी परिवार की याद आती थी, कभी मित्रों की याद आती थी कि अब सब टूट जाएगा, और अब तो मैं मरने वाला हूं। और लेसर प्रेविडेंट एरियाज में फैसिलिटीज को एक्सपेंड करते चलेंगे, तो जब हम उसके डेटा को लेकर चलेंगे और एवरेज निकालेंगे
तो वो एवरेज भी बहुत कम आ जाएगा। तो ये एक खोज का विषय है कि वास्तव में हमारे आंकड़े कितने। कल पार्लियामेंट में क्वेश्चन था जिसमें उन्होंने कहा कि क्या ये सही है कि एड्स से हर साल कितने हजार मौतें होती हैं। मैं और मेरे डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी और जो हमारे यहाँ मॉनिटरिंग एंड इवेल्यूएशन के अधिकारी हैं उनके बीच में बहुत देर बहस होती थी। मैंने कहा अभी हमने कल ही एक दूसरे क्वेश्चन का आंसर दिया है और उसमें हमने बताया कि अनुमानता एड से इतने हजार लोगों की डेथ होती है, लेकिन जो अनुमानित आंकड़ा है वो 1.5 लाख से कम नहीं है। हमने कहा जब हम एक बात ये कह चुके हैं कि साहब अनुमानता हमारे इतने लोगों की मृत्यु होती है जो आंकड़ों के हिसाब से है, तो जो एस्टिमेशन है वो लाखों में मिलियन में हमें परेशान। It creates lots of pressure and ultimately you don't achieve anything. I have failed many times following my peers. So please don't do that. They failed as well. So don't follow your peers alone. Think. God has given you a beautiful mind. Use that. 5% se zyada use nahi hota hai wo. Thoda kar lo, koi dikkat nahi hai. And second, don't waste your time on the controversies or anything that can create controversy. For example, there was a recent controversy regarding the CSAT in the civil service examination. So uska jo main issue tha wo ki IQ test kyun le rahe hain, EQ test hona chahiye. Kafi logon ne kaha Hindi problem nahi hai, English problem nahi hai, there should be something. Mere dil mein samaj ke liye karne ke liye bahut kuch hai, so I should become the civil servant. वैसे बहुत सारे बच्चों के साथ मेरा डिस्कशन हुआ तो मैंने उनसे सिर्फ एक ही बात कही, आईक्यू ईक्यू में फर्क यह है कि तुम सब लोग यहाँ सड़क पर खड़े होकर पिछले 10 दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हो, ये ईक्यू है तुम्हारा। तो जिसका आईक्यू है ना वो पढ़ के तैयारी कर रहा हो, वो पास भी हो जाएगा। सी द फोकस, यू डू योर फोकस व्हेन यू गो इन सच थिंग्स। सिमिलरली नाउ द लास्ट थिंग इज अबाउट द जेंडर। I'm extremely thankful to the Uttar Pradesh Sarkar that they gave me this opportunity to work for the Women Power Line. And I'm sure you must have heard about it. Have you heard about it? Anyone who has used it in this classroom? No? So, it's good that there was no need to use the Women Power Line. That shows that the security concerns are upgrading in the state capital at least. So, 1090 is a wonderful thing. And it curtails all those problems that a woman face. For example, if there is a problem, if a girl is facing a problem and she wants to go to a police station, what would happen first? Any girl?